पाणीपाग विभाग तरफ आसला एक बड़ अपडेट। वर्तमान देश में कुहुड़ीर कहर जारी रही। घन कुहुड़ी जो धुआं धुआं होउछि रास्ता घाट रास्तार चलवा मुस्किल होउछि। सहित देश में विमान बंदर चलाचल असुविधा होउछि। कौन रही पाणीपाग विभाग लाटेस्ट अपडेट ताकू नहीं संपूर्ण अपडेट जानिबा, किंतु ता पूर्व वीडियो लाइक करंतु, चैनल को सब्सक्राइब करंतु, पाखे थिबा बेल आइकन दबे ऑल नोटिफिकेशन क्लिक करंतु, कारण जहाद्वारा जब भी पाणीपाग विभाग लाटेस्ट अपडेट आपण माने आम चैनल माध्यम सर्वप्रथम पाई परिबे। चलंतु तेबे वर्तमान पाई जा सूचना मिलुछि, उत्तर भारत रे अधिकांश अंचल रे विजिबिलिटी ह्रास पाउछि। फल नुआ दिल्ली आईजीएच विमान बंदर 80 फ्लाइट विलंब उड़ाण भरी। एयरपोर्ट कर्तृपक्ष कहते खराब पाग विमान सेवा प्रभावित होउछि, जोंथिपाई विमान गुड़िक निर्धारित समय उड़ाण भरिबा बदल में विलंब विमान गुड़िक उड़ाउछन्ति। दिल्ली एयरपोर्ट अधिकारी कहवा कथा अनुसार शनिवार अर्थात आज सकाल 8:30 सुधा आईजीएच विमान बंदर प्राय 80 फ्लाइट विलंब उड़ी। सेपरी घन कुहुड़ी अधिक ट्रेन विलंब चलुछि। कुहुड़ी जोगु जम्मू काश्मीर रे सर्वनिम्न विजिबिलिटी रही। अन्यपटे देशर राजधानी दिल्ली रे 500 विजिबिलिटी रही। एभली पाग आगामी सप्ताह पर्यंत जारी रहिबो बोली पाणीपाग विभाग पक्षरु सूचना मिली। बास यह पाणीपाग विभाग लाटेस्ट अपडेट। एभली पाणीपाग विभाग लाटेस्ट अपडेट पाइबा बोले आम चैनल को सब्सक्राइब करी पाखरे बेल आइकन दबाई ऑल नोटिफिकेशन क्लिक करंतु। जीरो रिपोर्ट न्यूज़ स्टूडियो।